बंटा जैसे ही चंपा को टच करता है तभी ये चंपा गद्दे को चाकू से काटकर अलग अलग कर देती है और अलग जाकर सो जाती है। लेकिन फिर ये बंटा अपने जूते में से पैसों की गद्दी निकालता है, जिससे तो चंपा बंटा के पास आने लगती है, जिससे चालाक बंटा अपना गद्दा दूर ले जाता है। लेकिन फिर से चंपा बंटा के पीछे पीछे आती है। लेकिन फिर तो बंटा रेता और सीमेंट लेकर आता है, जिसका मसाला बनाकर चंपा और अपने गद्दे के चारों तरफ ईंटों की जुड़ाई करता है और अंत में एक जिंक भी लाकर उसे ईंटों पर रखकर अपने आप को कमरे में बंद कर लेता है, जिससे अब जो चंपा करती है उससे पहले माँ की कसम देने वालों को तो सभी लाइक करते हैं। देखते हैं आज इस वीडियो को कौन लाइक करता है और कौन चैनल को सब्सक्राइब करेगा, और अपने बेस्ट फ्रेंड का नाम भी कमेंट में भी लिख दीजिएगा। तो जब पैसे नहीं होते तो चंपा को बंटा अच्छा नहीं लगता, लेकिन जब पैसे होते हैं जिससे तो चंपा बंटा के पीछे